जय श्री राम। मैं डॉक्टर ललित मुदगिल आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। होली का त्यौहार बड़ी धूमधाम से मनाएं और किसी प्रकार की छेड़खानी या गंदगी बिल्कुल भी न मचाएं। यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन घंटी को दबाएं, जिससे कि मेरी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें व कमेंट करें। आज मैं आपको नींद में आने वाले खर्राटे की समस्या का समाधान बताता हूं। खर्राटे आना कोई बीमारी नहीं है, यह एक बहुत बड़ी समस्या है जो खुद को महसूस नहीं होती, लेकिन जो आसपास सो रहे होते हैं उन्हें बहुत दिक्कत होती है और सामने वाले पर इसका प्रभाव अच्छा नहीं पड़ता। हम लोग ट्रेन में या बस में सफ़र कर रहे होते हैं तो कई लोग सोते हुए बड़ी तेज तेज खर्राटे की आवाज़ निकालते हैं। कई बार तो ऐसा लगता है कि एक की वजह से कितने ही लोगों को अपनी नींद में दिक्कत का सामना करना पड़ता है। हमारे परिवार में भी कई मनुष्य होते हैं जिस कारण हम रोज झगड़ भी पड़ते हैं कि नींद में बाधा होती है। खर्राटे ज़्यादातर मोटे पेट वालों को आते हैं और उन लोगों को भी आते हैं जिनकी नाक की नली या सांस की नली में कुछ अड़चन हो या नाक की हड्डी बड़ी हुई हो, जिस कारण हवा पास होने में दिक्कत होती है। या जो लोग नशे ज़्यादा करते हैं और उन्हें अपनी कुछ भी सूध नहीं रहती, जिस कारण खर्राटे अधिक आते हैं। गैस एसिडिटी की समस्या से भी खर्राटे आते हैं। खर्राटे को ठीक करने के लिए यह उपाय करें। पहला उपाय, कब्ज न रहने दें। सुबह खाली पेट 2 गिलास गर्म पानी में काले चने के बराबर सफ़ेद चूना डालकर पिएं। ऐसा 30 दिन तक करने से आपकी समस्या खत्म हो जाएगी। दूसरा उपाय, यह उपाय ही बहुत लाभकारी है और यह पहले दिन से ही असर करता है। जब आप दिन हो या रात हो सोने लगो तो सोने से पहले दोनों नाकों के क्षेत्र में सरसों का तेल या बादाम का तेल 2-2 बूंदें डालें। ऐसा 15 दिन तक करें। यह समस्या शर्तिया ही ठीक हो जाएगी। तीसरा उपाय, 1 चम्मच टीस्पून पानी लें, उसमें 1 चुटकी नमक डालकर मिला लें। सुबह और रात में सोने से पहले दोनों नाकों के छिद्रों में 2-3 बूंदें डालने से खर्राटे आना कुछ ही दिनों में बंद हो जाता है। धन्यवाद।